हेलो बच्चों आज हम 20 कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स के नाम पढ़ने वाले हैं इंग्लिश और हिंदी में। बच्चों ये है स्किड स्टीर लोडर। इसे हिंदी में स्किड स्टीर लोडर कहते हैं। यह एक ही स्थान पर घूमकर तंग जगह की खुदाई और लोडिंग करने का काम करती है। बच्चों ये है रोड रोलर। इसे हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। यह रोड को समतल करने में उपयोगी होती है। बच्चों ये है टावर क्रेन। इसे हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। ऊंची इमारतों में इसका उपयोग भारी सामान को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह में रखने के लिए करते हैं। बच्चों ये है डंप ट्रक। इसे हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। खनन सामग्री रेत, बजरी, कोयला इत्यादि को लाने ले जाने का कार्य करती है। बच्चों ये है ड्रिलिंग मशीन। इसे हिंदी में ड्रिल मशीन कहते हैं। इसका उपयोग दीवारों व जमीन में गड्ढा करने के लिए करते हैं। बच्चों ये है एक्सकवेटर। इसे हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। मिट्टी खोदने, सामान उठाकर ले जाने में इसका उपयोग करते हैं। बच्चों ये है ग्रेडर। इसे हिंदी में ग्रेडर कहते हैं। यह रोड को समतल व फिनिशिंग देने का कार्य करता है। आगे और पीछे के बीच में एक लंबा ब्लेड होता है जो रोड को समतल बनाता है। बच्चों ये है फोर्कलिफ्ट। इसे हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। निर्माण स्थलों व कारखानों में भारी सामान उठाकर कम दूरी में ले जाने के लिए इसका उपयोग करते हैं। बच्चों ये है कंक्रीट मिक्सर। इसे हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। यह मशीन कंक्रीट व सीमेंट को मिक्स करने का कार्य करती है। बच्चों ये है बुलडोजर। इसे हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। सड़क निर्माण के कार्य में खनन करने, मलबा हटाने में यह उपयोगी होती है। बच्चों ये है डंपर। इसे हिंदी में डंपर कहते हैं। सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में यह उपयोगी होता है। बच्चों ये है वाटर टैंकर। इसे हिंदी में पानी का टंकर कहते हैं। निर्माण कार्य में तथा सड़क निर्माण में पानी की बौछार के लिए इसका उपयोग करते हैं। बच्चों ये है एस्फेल्ट कटर। इसे हिंदी में डामर काटने की मशीन कहते हैं। यह डामर या कंक्रीट की सड़क को काटने में उपयोगी होता है। बच्चों ये है क्रेन। इसे हिंदी में क्रेन कहते हैं। निर्माण स्थल में भारी सामान को एक जगह से दूसरी जगह उठाकर रखने के लिए इसका उपयोग करते हैं। बच्चों ये है बैकहो लोडर। इसे हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। इसमें पीछे की तरफ एक खुदाई करने वाली भुजा और आगे की तरफ लोडर बाल्टी होती है। बच्चों ये है पेवर मशीन। इसे हिंदी में पेवर मशीन कहते हैं। यह फुटपाथ पर डामर या कंक्रीट बिछाने का कार्य करती है। बच्चों ये है कॉम्पैक्टर। इसे हिंदी में कॉम्पैक्टर कहते हैं। भारी निर्माण मशीन है। यह मिट्टी बजरी को दबाकर हवा बाहर निकालकर समतल बनाती है। बच्चों ये है पाइल ड्राइवर। इसे हिंदी में पाइल ड्राइवर कहते हैं। यह कंक्रीट, स्टील या लकड़ी के खंभों को जमीन में गहरा गाड़ने और नींव खोदने के काम आता है।
बच्चों वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।